असलम यूवर्स आज मैं आपके साथ इटालियन ऑमलेट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ चलें हम बनाना स्टार्ट करते हैं ऑमलेट बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो अंडे ले लिए हैं अंडों को मैंने तोड़ लिया है अब दो चम्मच मैंने दूध के ले लिए हैं दूध मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है ठंडा नहीं लिया है वो मैंने इसमें डाल दिया है वन फोर टी स्पून लिया है मैंने नमक का चाय वाला चम्मच लिया है वो मैंने इसमें डाल दिया है नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं वन फोर टी लिया है मैंने पीसी हुई काली मिर्च का वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे तरीके से फेंट लिएगा अब मैंने तवा ले लिया है नॉन स्टिक का ही आपने तवा लेना है सबसे पहले मैंने इसके नीचे फ़्लेम ऑन कर ली है फ्लेम आपने इसके नीचे बिल्कुल दम वाली आँच रखनी है एक चम्मच लिया है मैंने कुकिंग ऑयल का वो इसके ऊपर डाल दिया है ऑयल को सबसे पहले हम हल्का सा गर्म कर लेंगे दो चम्मच लिए हैं मैंने बारीक कटी हुई प्याज के वो हम इसके ऊपर डाल देंगे प्याज को आपने बहुत ज़्यादा बारीक काटना है दो चम्मच ही लिए हैं मैंने बारीक कटी हुई शिमला मिर्च के वो इसके अंदर डाल दिए हैं शिमला मिर्च को भी आप बारीक बारीक ही काटिएगा दो चम्मच लिए हैं मैंने बारीक कटे हुए टमाटरों के वो मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं सारी सब्जियां डालने के बाद इसमें फ़ौरन से चम्मच चला दिएगा सब्जियों को इतनी देर पकाइएगा कि ये गल जाए ये देखें सब्जियाँ गल गई हैं इतनी देर ही आपने इसको पकाना है चम्मच आपने इसमें मुसलसल चलाते रहना है सब्जियों को हम चारों तरफ फैला देंगे इस तरीके से ये देखें अब जो अंडा हमने फेंट कर रखा था वो हम इस सब्जियों के ऊपर डाल देंगे चारों तरफ फैलाकर इस तरीके से डाल दिएगा अंडे को आपने इतनी देर पकाना है कि इसका फिफ्टी परसेंट हिस्सा पक जाए ये देखें अंडा ऊपर की तरफ रनी हो गया है पक गया है अब दो चम्मच ले लिए हैं मैंने कद्दूकश की हुई चीज़ के वो मैं इसके ऊपर डाल दूँगी चारों तरफ फैला अच्छे तरीके से डाल दिएगा इस तरीके से ये सारी चीज़ मैंने इसके ऊपर डाल दी है चीज़ डालने के बाद आपने इसको इतनी देर पकाना है कि चीज़ मेल्ट हो जाए रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लिया करें और साथ जो बेल आइकन का बटन होता है उसे लाजमी दबा दिया करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले ये देखें सारी चीज़ पिघल गई है अब हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे ये मैंने इसकी साइड चेंज कर ली है दूसरी साइड से भी हम इसको अच्छे तरीके से पका लेंगे दो से तीन मिनट तक ये अंडा पक गया है प्लेट रख कर हम इसको इस तरीके से उतार लेंगे ये देखें कितना बेहतरीन ऑमलेट बना है अब थोड़ा सा हरा धनिया मैंने बारिक बारिक काट लिया है वो हम इसके ऊपर डाल देंगे हरा धनिया डालने से इसका ज़ायका और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा ये मैंने डाल दिया है इटालियन ऑमलेट बनकर बिल्कुल रेडी है इस रेसिपी को सहरी पर ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा